हाँ, ये एलर्जी जो डॉग है, हमको कम से कम 40 साल से इस्नोफीलिया की शिकायत थी। जुकाम बना रहता था, और जब से हमने ये लिया है प्रोडक्ट, हमको बहुत रिलीफ मिल रहा, और मेरे को सांस लेने में बहुत आराम मिल रही है। और रात में हम समझिए कितने बार ओट्रीविन नाइजल ड्रॉप्स डालते थे, लेकिन जब से ये ले रहे हैं, और अब हमको रात में ड्रॉप लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हो सकता है हम 2-4 सीसी पिए तो इसके बाद हमारा जड़ से ख़त्म हो जाए।